इस डिवाइस की मदद से आप इन्वर्टर एसी में इन्वर्टर कंप्रेशर या इन्वर्टर पीसीबी दोनों में से क्या ख़राब है ये डायग्नोज कर सकते हो, और इन्वर्टर एसी की कम्युनिकेशन भी चेक कर सकते हो, कम्युनिकेशन में कोई दिक्कत है या नहीं। इसमें दो मिलते हैं, ये कम्युनिकेशन वाला और UVW। इससे आप सिंपल ईजी तरीके से डायग्नोज कर सकते हो कि आपका पीसीबी में दिक्कत है या कंप्रेशर में दिक्कत है। तो अगर आप इसे यूज़ करते हैं तो आप कमेंट में बताएं, अगर नहीं यूज़ करते हैं तो भी बताएं, हम इसके बारे में आपको बताएंगे। फुल वीडियो हम यूट्यूब पे डालेंगे। रेफ्रिजरेशन गुरुजी। थैंक यू।